हेलो गाइस, तो नेक्स्ट डे हम लोग टैंक फुल करवा कर निकल पड़े और रास्ते में हमने बहुत सारा स्ट्रीट फूड खाया। पहले तो लिट्टी चोखा खाया जो बिहार का फेमस डिश है। हम सबको ही वो बहुत टेस्टी लगा। मस्त देसी घी में डुबो कर दे रहे थे और मैंने तो 2 प्लेट्स खाई, बहुत टेस्टी। फिर जिग्जी ने बिरयानी खाई जो कि बहुत ही औसम थी। हाँ, मैंने भी उसके इससे थोड़ी सी ली। फिर उसके बाद हमने रवे वाली पानी पूरी खाई। उसके बाद हमने खाया आलू टिक्की, इतनी चटपटी और इतनी टेस्टी थी। देन हमने खाया आलू पूरी जो कि मुझे पसंद नहीं आई बट डैडी को बहुत अच्छी लगी। एंड फाइनली हम लोग हमारी डेस्टिनेशन पर पहुंच गए। होटल रूम बुक किया और थोड़ी देर रेस्ट किया। उसके बाद डिनर करने चले गए। तो आप लोग तब तक गेस करो हम लोग कहाँ गए थे। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। बाय बाय।